मेरा नाम है अली और आज की वीडियो के अंदर देखो मेरे पास ना इतना बड़ा घर है, पूरी तरीके से कंस्ट्रक्शन करने वाला हूँ हमारे इस वाले नए वाले डंपर ट्रक के साथ में। गाइस आज इसके साथ में ना अपन पूरी तरीके से हमारे छोटे से विला को ना पूरी तरीके से कंस्ट्रक्शन करेंगे। ये देखो गाइस ये है हमारा छोटा सा घर, इसी घर को मैं यहाँ से लेके जा रहा हूँ। तो गाइस देखो ये है हमारा छोटा सा घर, विलेज का घर। एक काम करेंगे इसके इर्द गिर्द ना बाउंड्री वॉल खड़ा कर देंगे, ट्रक उतरेगा और उतरने के बाद देखो गाइस इधर है अपना एक घर। तो एक काम करेंगे डंपर को तो मैंने ऑन कर दिया, ये डंपर निकला है गाइस क्योंकि इसको और एक चीज़ा भी लाना है, छोटे छोटे बंडे अंदर तो पूरा समझा दिया था क्या करना है अपन को बोल के। देखो बनेडा इधर गिरे हुए हैं तो एक एक करके क्या करेंगे इसके जो बकेट है इसके ऊपर अपन लोड कर लेंगे। सबसे पहले गाइस ये और एक भी है, ये देखो ये भी मैंने लोड इधर करवा लिया है। पूरी तरीके से ना बाउंड्री वॉल सेट करना है, चोरा नहीं आना बोल के। इसके इर्द गिर्द एक काम करेंगे पूरे तरीके से यहाँ से मुझे इर्द गिर्द ही लोड करना है। ये देखो मट्टी इधर लोड हो चुकी है। ये देखो गाइस ये मट्टी को अपन ऐसा सेट भी कर सकते हैं।